5 सबसे खतरनाक समुद्री जानवर जिनसे आपको बहुत दूर रहना चाहिए। नंबर 1, ब्लू रिंग्ड ऑक्टोपस। इसमें इतना जहर होता है कि वह कुछ ही मिनटों में कई मनुष्यों को मार सकता है। नंबर 2, ग्रेट व्हाइट शार्क। ये अपने शक्तिशाली जबड़े और तेज दांतों के लिए जाने जाते हैं। नंबर 3, स्टोन फिश। चट्टान के रूप में छिपी ये मछली दुनिया की सबसे जहरीली मछली है। नंबर 4, कोन स्नेल। ये घोंघा बहुत ही खतरनाक होता है। इसके जहर से लकवा और मौत भी हो सकती है। नंबर 5, टाइगर शार्क। टाइगर शार्क मनुष्यों पर दर्ज किए गए हमलों में ग्रेट व्हाइट शार्क के बाद दूसरे स्थान पर है।